So what's up guys, welcome back to my YouTube channel and you are watching आकाश on high on speed. So guys, आज हम लोग निकल पड़े हैं दिल्ली की तरफ अपने गाज़ियाबाद से. So कहाँ जा रहे हैं? हम जा रहे हैं आज हर्ष से मिलने. मुझे एक्चुअली हर्ष से कुछ काम है, कुछ चीज़ें डिस्कस करनी है एक साथ बैठ के, कुछ प्लान करनी है आगे राइड्स की, तो वहाँ पे जा रहे हैं. तो ये व्लॉग मोटो व्लॉगिंग व्लॉग है, लेकिन उतना भी लाइक कुछ इंटरेस्टिंग नहीं है अभी तक. मैं कोशिश करूँगा कुछ डालने का, तो आगे जाके देखते हैं. वैसे ही मुझे नया लाइट्स लेने जा रहा हूँ मैं, ऑक्स बीम का. तो हर्ष भाई ने मुझे सजेस्ट किया था एक लाइट, तो मैं वही ले लूँगा क्योंकि मुझे फ्लड लाइट्स की ज़रूरत है. ये उतना काम नहीं करते, अच्छा काम नहीं आता ये सब जो सामने लगा हुआ है, तो वही लगवा लूँगा मैं सोच रहा हूँ. क्योंकि हर्ष भाई ने भी लगाया था थोड़ी देर पहले, तो उसने मुझे सजेस्ट कर दिया था. और बस इधर उधर की तरह बात ही करनी है. कुछ और भाई दोस्त आ रहे हैं, फिर आपको जाके वहाँ पे दिखाता हूँ मैं, तो बने रहिए. सो गाइज, मैं अभी यहाँ पहुँच चुका हूँ रोहिणी. इस जगह का नाम क्या है फर्स्ट? भाई ये है नेताजी सुभाष पैलेस, NSP बहुत फेमस है यहाँ रोहिणी के अंदर ये. और सभी जानते होंगे जो दिल्ली में रोहिणी साइड रहते हैं ना, इवन रोहिणी के भी नहीं, रजौरी गार्डन, मायापुरी, इवन बहुत सारे अलग अलग एरिया के लोग यहाँ पर आते रहते हैं. भाई सही बता रहा हूँ, पहली बार आ रहा हूँ, लेकिन माहौल ही अलग ही है. तो इसका नाम ना कॉर्पोरेट हब भी कहते हैं. पीछे बहुत सारे टावर्स हैं, उसके अंदर बहुत सारे कॉर्पोरेट ऑफिस है, बड़ी बड़ी कंपनी के अंदर है, छोटी छोटी नहीं, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी के बहुत सारे ऑफिस हैं यहाँ पर. तो मतलब सबका ही है यार, यहाँ पे खाने पीने का भी सारे. ये चीज़ तो मैंने भी सुना है, ये चीज़ कॉर्पोरेट हब वाला बात. तो अभी हम लोग आए, क्या करने आए हैं यहाँ पे? हर्ष भाई से मेरे कुछ डिस्कशन चल रहा था. मुझे कुछ लाइट्स खरीदना है मुझे, तो हर्ष भाई के साथ जाऊँगा मैं लेने. कौन सा लूँगा जाके बताऊँगा आपको. फिलहाल तो कुछ खाना पीना कर लेते हैं, और कुछ थोड़ा फ्यूचर राइड्स के लिए भी प्लानिंग करनी है. तो कुछ खाना ना खा के आपको वापसी मिलते हैं. तो टिल देन स्टे ट्यून. बाय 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 बाय. अभी आए बर्गर किंग में ऑर्डर करने के लिए. तो हर्ष भाई क्या ऑर्डर करोगे? मेरे को मैक वेजी. अपने को नॉन वेज चलता है, तो मैं तो नॉन वेज ही ऑर्डर करूँगा. मैक चिकन नहीं, वो एक मखानी नाम का एक नया बर्गर आया है. मैक चिकन यहाँ पे मैक होते हैं नहीं? अरे यार बर्गर किंग में हम सॉरी. और बर्गर किंग में तुम मैक क्या बोल रहे हो? चलो ऑर्डर कर लेते, उसके बाद निकालता. सो गाइस, हमारा खाना आ चुका है और यहाँ पे है हर्ष भाई. हर्ष भाई वो ज़्यादा ही खुश हो रहे हैं. भाई खुश नहीं हो रहा, मेरे को बहुत ऑकवर्ड फील हो रहा है. अभी क्या हुआ, वहाँ जाकर जब उन्होंने ऑर्डर के लिए मेरे से पूछा, तो मैंने पता क्या बोला, एक मैक वेजी एक मैक चिकन है. भाई मतलब हद ही है. मतलब मैकडोनल्ड्स का हर जगह पर प्रमोशन कर रही है. मतलब बहुत ऑकवर्ड फील हुआ है मेरे को. उसके बाद ना फिर याद आया, हम बर्गर किंग में है. एक तो यार पता क्या है, बिल्कुल सेम टू सेम सही है दोनों. आपने कभी ध्यान दिया हो तो ये तो है, दिमाग से एकदम निकल गया. ये तो है भाई, ये तो है. चलो खाना वाना ख़त्म करते हैं, उसके बाद फिर आगे की बात करते हैं. तो टिल देन बने रहिए. और उसका रीज़न, तो गाइस अभी खाना वाना तो हो गया है, अभी निकल गया है. हाथ में देखो पेप्सी है. तो आज भी अपना व्लॉगिंग चालू कर दिया है. हम लोगों ने थोड़ा बहुत बात किया और थोड़ा डिस्कशन किया आगे के बारे में. तो अभी जा रहे हैं अपने व्हीकल के पास, तो आप जाके थोड़ा बातचीत करेंगे, फिर देखते हैं आगे का सीन क्या बनता है. वैसे आपको अगर व्लॉग अच्छा लग रहा हो ना, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और लाइक भी कर देना. अगर लगे कि वर्थ शेयरिंग तो शेयर भी कर देना. और यहाँ पे हर्ष भी है, हर्ष का चैनल तो पता ही है, धार्मिक राइडर. तो उसको उस चैनल पे जाके भी आप सब्सक्राइब कर देना. आपको भी एंटवर्क पे वो भी वीडियोस बनाता है. तो चलिए मिलते हैं आगे जाके. तो गाइस यहाँ पे हम लोग आए हुए थे, तो लाइट्स का ऐसा कुछ सीन हुआ कि हर्ष भाई के पास कुछ था लाइट, ऑक्स बीम का लाइट्स. तो इन्होंने हार्डली 2-3 दिन यूज़ किया था, बस इंस्टॉल करके वीडियो बनाई, खोल दिया उन्होंने. तो लाइक ये कह रहे थे कि यार इनको कुछ अपग्रेड करना है या फिर इनको कुछ रीजंस है, ये सेल कर रहे थे. तो मैंने बोला कि आप मुझे दे दो, मैं आपको पे कर दूंगा. तो कितने की उन्होंने लाइट ली है वो लाइट, और मार्केट में कितनी? मार्केट में भाई, मार्केट में तो एक तो सबसे पहली बात है कि ये ना मार्केट में अवेलेबल नहीं है. और भाई जहाँ अवेलेबल है वहाँ पर ये मतलब 3,500-4 हज़ार के आसपास पड़ती है. क्योंकि इसका और मतलब ऑनलाइन प्राइस तो 2500 रुपये के आसपास है. और घर आते आते भाई कस्टम का ऐसा है ना कि कस्टम कितनी भी लग जाती है. तो भाई अब भाई को पड़ रही थी कुछ 3,000 के आसपास की ये वाली लाइट, और भाई को मैंने अपने पास से दे दी 2000 के अंदर.
तो भाई का भी एक बेनिफिट हो गया, मेरे पास भी कुछ पैसे आ गए वो मैं यूज़ कर लूँगा, आगे राइड में भी जा सकता हूँ इन पैसों से, इवन और बहुत सारे काम कर सकता हूँ। तो हर्ष भाई का उतना मतलब फ्रीक्वेंट तो ट्रिप्स बनता नहीं है, फ्रीक्वेंट ट्रिप्स मेरा बन जाता है बहुत फ्रीक्वेंटली, जब मन करता है वीकेंड्स में निकल जाता हूँ। तो मैंने बोला कि मेरे को दे दो, तो मेरे को एक्चुअली वो फ्लड लाइट्स चाहिए था। मेरा नाइट आई है, आपको तो पता ही है नाइट आई का थोड़ा जो अपर है वो थोड़ा सा हल्का है, तो उसके लिए चाहिए होता है। और मैं ऑक्सबीम लगाना नहीं चाहता इस मोड की, ऑक्सबीम भाई बहुत महंगा आता है, सही बताऊँ तो। ऑक्सबीम बता जैसे ना, आप वैसे डिफरेंस बताऊँ ना, आ जाओ भाई आप भी आओ ब्लॉग में, तब अच्छा लगता है, तो दोनों भाई आएंगे तब सही लगेगा। तो भाई ऑक्सबीम का ऐसा है ना कि मैं उसका एक बात बताऊँ आपको, ऑक्सबीम की थोड़ा लंबा कर लो इसे। ऑक्सबीम में ये है जैसे कि आप एंड्रॉयड लो और आईफोन लो, एंड्रॉयड के अंदर आप डेली टास्क बड़े आराम से कर सकते हो 20-25 हज़ार के फ़ोन के अंदर, बट आईफोन का थोड़ा वो होता है ना, वो महंगा है भाई, क्वालिटी एकदम हर एक चीज़। बट मैं मानता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें उसके अंदर नॉर्मल है, एक नॉर्मल चीज़ों वाली है, बट क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई है और बहुत नामी ब्रांड है भाई ऑक्सबीम, इस वजह से महंगा है और कुछ नहीं है भाई। हर एक लाइट का अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स होता है भाई। और भाई अभी ब्लॉग के अंदर बता देता हूँ, मैंने अपने वाले मतलब ब्लॉग के अंदर शूट किया है, भाई की स्कूटी का वॉक अराउंड किया है, तो आप वो वाली वीडियो भी ज़रूर देखना जाकर, ठीक है भाई? एकदम जाके देख लेना, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इनका चैनल का लिंक, आप जाकर देखना। और मैं डाल दूँ जितना जल्दी होता है, मैं तो जल्दी अपलोड करूँगा अपनी वीडियो को। बस भाई, और आप बताओ अपने व्यूअर्स को। बस भाई आगे कुछ इंटरेस्टिंग राइड्स प्लान हुए हैं, वो कहाँ हुए हैं वो तभी रिवील नहीं करेंगे, थोड़ा सस्पेंस रहने दो, राइट? सही बात है, अगर सस्पेंस खत्म कर देंगे ना यार, फिर कुछ रह बचता ही क्या है हमारे पास है, बता रहे। हमारे माइंड में कुछ प्लानिंग चल रही है, हम लोग ने यहाँ पे खाना वाना खा के आपको दिखाया होगा, तो डिस्कस किया क्या होता है क्या नहीं होता है, आपको चैनल पर मिल जाएगा। तो अभी तक अपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और इनका चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है धार्मिक राइडर के नाम से, और मेरा हाई एंड स्पीड आपको पता ही है। तो गाइस यहाँ पे मैं फिर भोला भैया के पास आया हुआ था, लोकेश भैया देखो वहाँ पे इनका ज़्यादा यार, इनका काम बहुत मुझे सही लगता है यार, तसल्ली से काम हो जाती है ठीक से, और धुआं नहीं उठती है जो कभी कभार हो जाता है। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे अपना ऑक्सबीम का लाइट्स लगा लिया है जो मैंने हर्ष भाई से लिए थे। सो अभी ऑन करके दिखाता हूँ मैं। यहाँ पे मैंने एक स्विच लगा दिया है, इससे भी हो जाता है आगे, और यहाँ पे डिपर से भी हो जाता है, देखो आप देख ही सकते हो, कुछ ज़्यादा ही है। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे मेरे साथ मेरे एक छोटे से भाई हैं, ये आइया मैं भी बोलने जा रहा हाँ बोलो बेटा। आइए भाई सब हमारी दुकान है हरीश का शिक्का नवी माँ की गाजियाबाद, दुकान का पोस्टर भी दिखा दो एक बार। दुकान देते नवी माँ की गाजियाबाद, मोबाइल नंबर 9552 तो भाई लोग मैं जब भी यहाँ पे आता हूँ, ये क्यूट प्यारा सा बच्चा आके मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प करता है यहाँ पे, भैया क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है पूछता रहता है, बहुत अच्छा लड़का है ये। आप आइए यहाँ पे काम करवाइए, और जैसे देख रहे हो यहाँ पे बन रहा है काम, तो चालू रहता ही है इनका। और इसका मैं कवर बनाऊंगा मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि डस्ट चला जाता है ना तो दिखेगा भी ना, क्योंकि इतना पावर वाला लाइट है यहाँ पे लगा के रखा है। गाजियाबाद में तो इट्स ओके, बट दिल्ली जाओगे तो फिर चलान तो कटनी है। तो चलो ये था मेरा ऑक्सबीम का रिव्यू, और मैं एक बार अंधेरे में जाके दिखा दूंगा, ठीक है? टिल देन स्टे ट्यून्ड। So guys, as you can see, the road is not evenly lit. So this is my night eye upper dipper. Sorry, this is the dipper, and this is the Auxbeam. See, just see the difference. Just see the difference.